रहस्यमयी अमेज़न जंगल के बारे में कुछ ऐसी हैरान कर देने वाली बातें जिन्हें देखकर आपके भी होश उड़ जाएंगे दोस्तों। समुद्र के बाद अमेज़न जंगल ही है जिसे साइंटिस्ट पूरी तरह से आज तक खोज नहीं पाए, और कहा जाता है इस जंगल में कुछ ऐसे भी जीव रहते होंगे जो कि इस दुनिया से आज भी अनजान है, जिन्हें कोई भी नहीं देख पाया। और इस जंगल में एक ऐसी भी नदी है जहां का पानी हमेशा खोलते ही रहता है, और इसीलिए इसे बॉइलिंग रिवर ऑफ अमेज़न फॉरेस्ट भी कहा जाता है। यह पानी इतना गर्म होता है कि आप इस पर